दोस्तों इस लड़के को भगवान ने इतना सुंदर बनाया है कि एक बार यह लड़का जंगल में घूमने गया था तो एक साधु बाबा की तपस्या को भंग कर दिया था और उस साधु बाबा गुस्सा होकर इस लड़के को श्राप दे देते हैं। तभी से इस लड़के के चेहरे पर ऐसा बीमारी हो गया। लेकिन आओ दोस्तों आज इस लड़के का चेहरा साफ करके देखते हैं आखिर ये लड़का दिखता कैसा है। दोस्तों ये लास्ट वाला लेयर है जिसे हम हटाने वाले हैं, लेकिन इसे देखने से पहले माँ के लिए तो हर कोई लाइक करता है। आज देखते हैं पापा के लिए कौन कौन लाइक एंड सब्सक्राइब करता है। और हाँ कमेंट में आई लव यू पापा जरूर लिखना। और दोस्तों ये रहा ये लड़का।